लेती है जिंदगी। लगे रहिए मुन्ना भाई। ये बड़ा अच्छा मंगवा लिया, बहुत अच्छा काम करता है, बहुत आसान कर देता है काम। अच्छा से सफाई कीजिए। सफाई नहीं कर रहे हैं, मतलब कोराई अच्छा से कीजिए। बैगन भराई भी नहीं कर रहे हैं, भराई कर रहे हैं। भराई अच्छा से कीजिए। बैगन में मिट्टी दे रहे हैं। अरे टमाटर का कितना पेड़ है? बहुत ज्यादा। फरता नहीं है जी। हाँ, फरा हुआ। फरा है? हाँ जी, पकना बाकी है। ओ ठीक है दोस्तों, घर का टमाटर फरेगा तो हम आप लोग को दिखाएंगे। देखो ना, फूल भरा हुआ है। फूल है अभी, फरा तो नहीं है। पकतबा जी, पकतबा। ये टोपी वाले बाबा हैं।